देशर विभिन्न स्थान में घातक साजुवा कफ सिरप परीक्षण आज समस्त राज्य और केन्द्रशासित अंचल को यह संपर्क में एक चिठी लिखि निर्देशनामा जारी कर केन्द्र सरकार कफ सिरप परीक्षण को सुनिश्चित करने सीडीएसईओ निर्देश देते उभय कंचामाल और प्रस्तुत उत्पादर परीक्षण दर्शा जाइए निर्देशनामा केरल मध्यप्रदेश तमिलनाडु भली राज्यगुड़िक कफ सिरप खाइथिबा शिशुंकर प्राणहानि हेबा परे एबे देशव्यापी जारी रही तनाघना ता सहित 2 वर्षरू कम पिलांको कफ सिरप देबाको बारण करा जायछि कारण कफ सिरप रे डाइथेलाइन ग्लाइकलर मात्रा 48% रु अधिक रहउथबारु शिशुंक लिवर और किडनी उपरे यार बड़ प्रभाव पड़ुछि एपरिक अनेक क्षेत्र में याकू डैमेज करथुबा भी जणा पड़छि।